वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 Neo एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने फोन को ना एक बार रिबूट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको ना नीचे की साइड एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ना स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसे ओके करना है। आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम करना है कि आपको जो ना अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करिए तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो ध्यान रखिएगा स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन आता है, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आगे, इसमें फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, सभी डेटा का अपना अपने फोन में बैकअप ले लीजिए उसका, ठीक है, पहले तो। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर में चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि हो सकता है आपके मोबाइल फोन के ना हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए ना, वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है।